بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جن اعمال کو کرنے سے اللہ رب العزت اپنے مومن بندے کو جنت میں گھر عطا فرماتے ہیں، ان میں سے ایک بہت ہی آسان عمل ایک دوسرے کو سلام کرنا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا، تم جنت میں داخل نہیں ہوگے جب تک ایمان نہیں لاؤ گے. ولا تؤمنوا حتی تحابوا، اور تم ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں محبت نہیں کرو گے. اولا ادلکم علی شیء، کیا میں تمہیں ایک چیز نہ بتاؤں؟ اذا فعلتموہ تحاببتم، کہ جب تم وہ عمل کرو تو آپس میں محبتیں بڑھ جائیں. افشوا السلام بینکم، تم آپس میں سلام کو خوب پھیلاؤ. اس حدیث مبارکہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں انسان اس وقت جائے گا جب ایمان والا ہوگا، اور ایمان والا تب کہلائے گا جب آپس میں محبتیں رکھے گا. گویا مومن اللہ رب العزت کی نسبت سے سب لوگوں سے محبت کرتا ہے. عورت ہے تو اپنے باپ سے بھی محبت کرتی ہے، ماں سے بھی محبت کرتی ہے، بھائی سے، خاوند سے، بیٹے سے، اور جو قریب عورتیں ہیں کلمے کی نسبت سے ان سے محبت کرتی ہے. اس سے معلوم ہوا کہ مومن رف اینڈ ٹف نہیں ہو سکتا، اس سے بھی جھگڑا، اس سے بھی جھگڑا، جس کے پاس بیٹھے اسی کی چند برائیاں نوٹ کر لیں، جس پر نظر پڑی اسی پہ بہتان لگا دیا، بلکہ مومن محبت کرنے والا ہوتا ہے. اللہ تعالی چاہتے ہیں کہ اللہ کے بندوں کے درمیان اللہ کی نسبت سے محبت ہو. اس محبت سے مراد نفسانی، شیطانی، شہوانی محبت نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کی نسبت سے پاکیزہ محبت ہے. تو غور فرمائیے کہ جنت میں آدمی داخل نہیں ہو سکے گا جب تک ایمان والا نہیں ہوگا، اور ایمان والا نہیں ہوگا جب تک کہ اس میں محبت نہیں ہوگی. پھر نبی علیہ السلام نے ہم پر کتنا احسان فرمایا کہ محبت پیدا کرنے کا طریقہ بھی سمجھا دیا. اولا ادلکم علی شیء، کیا میں تمہیں ایک چیز کے بارے میں نہ بتاؤں؟ اذا فعلتموہ تحاببتم، کہ جب تم اس عمل کو کرو تو تمہارے درمیان محبتیں بڑھ جائیں. افشوا السلام بینکم، تم آپس میں سلام کو پھیلاؤ. آپ اگر غور کریں تو مختلف قوموں کے نزدیک جب دو بندے ملتے ہیں تو طریقے ملنے کے مختلف ہیں. انگریز ملیں گے تو آپس میں گڈ مارننگ کہیں گے. اسلام سے پہلے عرب لوگ ملتے تھے تو حیا کلّا کہتے تھے، اللہ آپ کو زندہ رکھے. بعض اوقات کہتے تھے انعم اللہ صباحا، اللہ آپ کی صبح کو مبارک کرے. لیکن یہ جتنے بھی انداز ہیں
ये कामिल नहीं है। तुम्हारी सुबह अच्छी हो जाए तो शाम का क्या बनेगा? तुम जिंदा तो रहो लेकिन सेहत ना रही, ईमान ना रहा, क्या बना? तो ये जुज़वी दुआएं हैं। इस्लाम ने आकर ये पैगाम दिया कि जब एक दूसरे से मिलो तो आपस में कहो अस्सलामु अलैकुम। ये जो अस्सलामु अलैकुम है ना, ये बहुत गहरी बात है। इसके दो माने उलमा ने लिखे हैं। एक तो ये कि तुम हर रंज परेशानी मुसीबत से सलामत रहो। अब कैसी अच्छी बात कही गई, तुम पर सलामती हो, यानी तुम हर रंज मुसीबत परेशानी से सलामत रहो। और एक माना और भी है, इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह ने अहकामुल कुरान में इब्न उयैना का कौल नकल किया है, फरमाते हैं अतदरी मसलाम, क्या तुम जानते हो कि सलाम क्या है? सलाम करने वाला यकूल यूं कहता है अंत आ मनो मिन्नी, कि तुम मुझसे अमन में हो। गोया कहने वाला ये कॉल दे रहा होता है अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती, तुम्हारी जान, तुम्हारा माल, तुम्हारी आबरू मेरे हाथों से सलामती में है। मैं तुम्हारी जान का नुकसान भी नहीं करूंगा, माल का भी नहीं करूंगा, मैं तुम्हारी इज्जत पे भी हर्फ नहीं आने दूंगा। हम लोग अस्सलामु अलैकुम को सिर्फ इतना ही समझते हैं कि चंद लफ्ज हैं। शरीयत ने कहा कि जब उन्हें कहो तो यू शुड मीन इट, तुम्हें इसके मानी का अंदाजा होना चाहिए। तो गोया एक बंदे ने जब दूसरे को कह दिया अस्सलामु अलैकुम, तो दूसरे बंदे के दिल को तसल्ली हो गई कि इससे मैं महफूज हूं। ये किस कदर बड़ी सिक्योरिटी है इंसान के दिल में। चुनाचे सलाम के कुछ फायदे हैं, ये अल्लाह का जिक्र भी है और दूसरे के लिए तज़कीर भी है, नसीहत भी है। अस्सलामु अलैकुम कहने में मोहब्बत का इजहार भी है, अस्सलामु अलैकुम कहने में दूसरे बंदे के लिए दुआ भी है। और चौथा फायदा कि अस्सलामु अलैकुम कहने में दूसरे बंदे के साथ एक मुआहिदा भी है, एग्रीमेंट भी है कि न मैं तुम्हारी इज्जत पे हाथ उठाऊंगा, न तुम्हारे माल पर, न तुम्हारी जान पर। इसलिए सहाबा में ऐसी कैफियत हो गई थी कि अगर कोई बंदा दूसरे को सलाम नहीं कहता था तो दूसरे को फिक्र लग जाती थी कि इसके दिल में कोई मुझसे दुश्मनी है, रंजिश है, और मुमकिन है कि इस रंजिश में ये मुझे नुकसान पहुंचाए। और जब दूसरा बंदा अस्सलामु अलैकुम कह देता था तो उनको तसल्ली हो जाती थी। शरीयत ने कहा वइज़ा हुय्यितुम बितहय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा, कि जब तुम्हें कोई सलाम कहे तो तुम उससे बेहतर जवाब दो या कम अज कम उसी को लौटा दो। तो ये जहन में रखें कि असल है अस्सलामु अलैकुम। अब जब कोई बंदा कहे तो शरीयत का हुक्म है कि कहने वाला सलाम कहे, ये सुन्नत अमल है, लेकिन जिसको सलाम कहा जाए उसके ऊपर जवाब वाजिब हो जाता है। हां, अगर वो नमाज पढ़ रहा हो, खाना खा रहा हो, कुरान पाक पढ़ रहा हो, दीन का दर्स दे रहा हो, कज़ाए हाजत से फारिग हो रहा हो, तो ऐसी सूरतों में उसके ऊपर सलाम का जवाब भी नहीं
और सलाम कहने वाले को सलाम ऐसी सूरत में कहना भी नहीं चाहिए। आम हालात में जब किसी ने सलाम कह दिया तो उसका जवाब वाजिब होता है, और जो शख्स पहले सलाम करता है, हदीस मुबारक में है कि पहले सलाम करने वाला इंसान तकब्बुर से पाक होता है, उसका तकब्बुर टूटता है ना, अना टूटती है। जी तो यही चाहता है कि दूसरे मुझे सलाम करें, मुझे रिस्पेक्ट मिले। सलाम में पहल करना आजजी की दलील है, इसलिए कोशिश करें कि सलाम कहने वाली बने, और जब कोई सलाम कहे तो उसके जवाब में वालेकुम अस्सलाम कहें। ये मिसल हो गया, जवाब बिल मिसल, और अगर उससे बेहतर जवाब देने तो वो कहे अस्सलामु अलैकुम, आप कहें अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, गोया आपने इसको बढ़ा दिया। और अगर वो कहे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तो आप एक लफ्ज और बढ़ा सकती हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, यहीं तक है, इससे आगे बढ़ाना वो बुजुर्गों से साबित नहीं है। ताहम सलाम करना मोहब्बत की दलील है। अगर कोई आदमी दूर हो तो कई मर्तबा लोग दूर से हाथ के इशारे से सलाम करते हैं। शरीयत का मसला यह है कि इशारे से भी करो मगर जबान से अस्सलाम वालेकुम भी कहो, अगरचे वो ना सुने इसको। फकत हाथ से इशारा करना ये नसारा का तरीका है। जब औरतें आपस में मिलें तो सलामु अलैकुम भी कहें और उसके बाद हाथ भी मिलाएं। औरतों का औरतों से मुसाफा करना ये भी सवाब का काम है। ये सलाम असल में फरिश्तों की आदत है, अल्लाह को पसंद है। चुनांचे कुरान मजीद में है कि जब सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आए, वलकद जाअत रुसुलना इब्राहिम बिलबुशरा कालू सलामा, तो फरिश्तों ने सलाम किए थे। जब जन्नती लोग जन्नत में जाएंगे तो कुरान मजीद में है वल मलाइकतु यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनेमा उकबद्दार। एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं ला यस्मऊन फीहा लगवम वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा। कुरान मजीद में एक जगह है कि जन्नती लोग तहियतुहुम फीहा सलाम, जब भी जन्नती एक दूसरे से मिलेंगे तो सलाम करेंगे। तो ये जन्नतियों वाला अमल इसको ज्यादा करें। देखा यह गया है कि औरतें अजनबिया औरत को तो सलाम कर लेती हैं लेकिन अपनी घर की औरतों को सलाम नहीं करती। शरीयत का हुक्म तो यह है कि दो औरतें बैठी हुई थीं, एक उठ के कमरे में चली गई कोई चीज लेने के लिए, जब वापस आए तो फिर सलाम करे। सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम इकट्ठे बैठे होते थे, किसी काम के लिए दीवार की ओट में चले जाते या दरख्त की ओट में तो वापस आकर फिर सलाम कहा करते थे। औरतें तो घर में दाखिल हों तो मां को सलाम नहीं करती, फकत मुस्कुरा देना या फकत हाथ मिला लेना ये सलाम नहीं कहलाता। जुबान से कहना चाहिए ताकि दूसरे बंदे को दुआ मिल जाए। और हदीस मुबारक में आता है कि कलाम से पहले सलाम करो। औरतें जब आपस में मिलती हैं तो बात शुरू कर देती हैं, आप कैसी हैं, आप ठीक हैं। अब ये पूछना आप कैसी हैं आप ठीक हैं ये अच्छी बात है मगर इससे पहले सलाम करना चाहिए था। तो इसको आदत बना लीजिए कि औरतें औरतों को सलाम कहें, अपने महरम मर्दों को भी सलाम कहें। औरत गैर महरम मर्द को सलाम ना भेजे,
कई जगहों पर तो गैर महरम रिश्तेदारों से भी मुसाफा करती हैं औरतें, हालांकि ये शरण हराम है। क्योंकि इससे तकब्बुर टूटता है, शरीयत ने हुक्म यह दिया कि अगर कोई सवारी पर है तो वो पैदल चलने वाले को सलाम कहे, जो पैदल चल रहा है वो बैठे हुए को सलाम कहे, और किसी बंदे से 3 दिन तक सलाम को छोड़ देना ये अल्लाह ताला को नापसंद है। चुनाचे किसी ने सलाम किया, आपने जवाब नहीं दिया, तो ये गोया गुस्से का इजहार है। अगर 3 दिन तक आप उससे बात नहीं करेंगी, तो हदीस पाक में है कि अल्लाह ताला ऐसे बंदे की नमाज को भी कबूल नहीं फरमाते, इसलिए कि ये कतए ताल्लुकी में आ जाता है। और सलाम आशना गैर आशना, यानी वाकिफ नावाकिफ, सब औरतों को करें। हां, अगर वो काफिरा है तो फिर सलाम में पहल न करें, उसको आप सलाम के अलावा पूछ लें, आप कैसी हैं, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं। और अगर वो काफरा औरत सलाम कर दे तो उसके जवाब में वालेकुम अस्सलाम न कहें, वालेकुम इतना ही कह दिया करें। तो सलाम की आदत को ज्यादा बढ़ाएं। अल्लाह ताला कितने करीम हैं कि फकत सलाम की आदत को अपनाने पर बंदे को जन्नत में घर अता फरमा देते हैं। इसलिए तो कहते हैं कि जन्नत बहुत सस्ती है आज, जो बंदा लेने का इरादा करे तो बहुत आसान अमलों के साथ जन्नत का हकदार बन जाता है। तो औरतों को चाहिए कि घर में अपने बच्चे और बच्चियों को भी सलाम की तफसीलात समझाएं, ताकि उन बच्चों में भी सलाम कहने की आदत हो। कई लोग आदाब कह देते हैं, ये भी सुन्नत के खिलाफ, कई लोग सिर्फ सलाम कह देते हैं, ये भी ठीक नहीं। जो सुन्नत तरीका है, अस्सलामु अलैकुम, वही कहना चाहिए। औरतों में एक नई बात आ गई है कि जब मिलके जुदा होने लगती हैं, अल्लाह हाफिज, तो भाई दुआ तो है अल्लाह हाफिज, मगर अमल तो वही मकबूल जो हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल है। ठीक है, आप अगर कहना चाहती हैं अल्लाह हाफिज, तो पहले सलाम करें, बाद में अल्लाह हाफिज भी कह दें। तो खुदा हाफिज कह देना, अल्लाह हाफिज कह देना, फी अमानिल्लाह कह देना, ये दुआया कलिमात हैं। इनसे पहले सलाम का करना जरूरी है। हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह से एक ताल्लुक रखने वाला शख्स आया, कहने लगा हजरत आदाब। फरमाया, ये कौन आ गया जिसको इतना भी नहीं पता कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अस्सलामु अलैकुम कहना है। तो औरतें आपस में अस्सलाम अलैकुम कहने की आदत को फैलाएं, बार बार सलाम कहें, सवाब भी मिलता है और फिर इससे आपस में मोहब्बत भी बढ़ती है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अवला अदुल्लुकुम अला शैइन इज़ा फअलतुमूहु तहाबबतुम, क्या मैं तुम्हें ऐसा अमल न बताऊं कि जब तुम उसको करो तो तुम्हारे दरमियान मोहब्बतें बढ़ जाएं। अफशुस सलाम बैनकुम, तुम आपस में सलाम को फैलाओ। तो गोया सलाम करने की आदत होना ये जन्नत में घर मिलने की दलील है। अगली बात, अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन अहब सुन्नती फकद अहब्बनी, जिस शख्स ने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, वमन अहब्बनी कान माई फिल जन्ना, और जो मुझसे मोहब्बत करेगा वो जन्नत में मेरे साथ होगा। तो इस हदीस मुबारक से ये बात साबित हो रही है कि जो शख्स नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत का शैदाई हो, सुन्नत को अपनाने वाला हो, ये असल में नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की दलील है।
और इस मोहब्बत की वजह से अल्लाह ताला इसको नबी अलैहिस्सलाम के कदमों में जन्नत में जगह अता फरमाएंगे। सुन्नत नबी अलैहिस्सलाम की आदत मुबारका को कहते हैं, आपके तरीके कार को कहते हैं। चुनाचे पूरी जिंदगी में नबी अलैहिस्सलाम ने जिस काम को जिस तरह से किया, उस काम को उस तरह से करना ये सुन्नत कहलाता है। लिहाजा हमें चाहिए कि हर काम में नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत को अपनाएं। सुन्नत को अपनाने वाला नबी अलैहिस्सलाम की अदाओं को महफूज करने वाला होता है, और ये मोहब्बत का तकाजा है। आप खुद गौर करें, मां को बेटे से प्यार होता है तो बेटा दूध को दुद्दू कहता है, तो मां भी कहती है मैं अभी तुम्हें दुद्दू देती हूं। अब वो दूध नहीं कह रही है, वो बेटे को कह रही है मैं अभी तुम्हें दुद्दू बना के देती हूं। वही लफ्ज उसी तरह कह रही है जिस तरह बेटे ने कहा। तो मोहब्बत की वजह से मां ने उस लफ्ज को उस तरह अदा किया जिस तरह बेटे ने कहा था। अल्लाह रब्बुल इज्जत क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत फरमाते हैं, वो भी इस चीज को पसंद करते हैं कि मेरे बंदे मेरे महबूब की अदाओं को अपनाएं, बात करें तो उसी तरह, मुस्कुराएं तो उसी तरह, खाना खाएं तो उसी तरह, चलें फिरें बैठें उठें, मामलात मुआशरत लेन देन हर काम जो करें मेरे महबूब की तरह काम करें। काम ये कर रहे हों और इनके काम को देख के मुझे महबूब की याद आ रही। तो सुन्नत पर अमल करने वाला नबी अलैहिस्सलाम की अदाओं का मुहाफिज है। चुनाचे मोहब्बत इलाही की अलामत यही है कि इंसान अल्लाह से मोहब्बत नबी अलैहिस्सलाम की इत्तेबा करे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती, तुम्हारे ऊपर मेरी सुन्नत पर अमल करना लाजिम है। औरतों के लिए यह मिसाल समझनी आसान है। देखें, शादी ब्याह के मौके पर दुल्हन को तैयार किया जाता है, हाथों पर मेहंदी लगाई जाती है। अंडरस्टैंडिंग ये होती है कि हाथों पर मेहंदी लगाने से इसके हाथ खाविंद की नजर में खूबसूरत हो जाएंगे। बाजू में चूड़ियां पहनाते हैं कि चूड़ियां पहनने से बाजू ज्यादा खूबसूरत लगेंगे। उंगलियों में डायमंड के रिंग डाले जाते हैं कि इससे उंगलियां ज्यादा खूबसूरत नजर आएंगी। बाजू में ब्रेसलेट पहनती हैं कि बाजू ज्यादा खूबसूरत नजर आएंगे। गले में लॉकेट डाल लेती हैं, गला ज्यादा खूबसूरत नजर आएगा। कानों में बालियां डाल लेती हैं कि कान ज्यादा खूबसूरत नजर आएंगे। तो मुख्तलिफ आजा में जो जेवरात पहनती हैं तो वो समझती हैं कि हर वो उज्व जिसमें जेवर पहना जाएगा वो खामिद को खूबसूरत नजर आएगा। बिल्कुल इसी तरह मोमिन अपने जिस्म के जिस उज्व को नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक बनाएगा, उसका वो उज्व अल्लाह रब्बुल इज्जत की नजर में खूबसूरत बन जाएगा। चुनाचे जो शख्स सर के बालों से लेके पांव के नाखनों तक सुन्नत के मुताबिक ढल जाए वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का महबूब बन जाता है। कुरान मजीद ने तस्दीक कर दी, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, मेरे महबूब फरमा दीजिए अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तेबा करो, मेरे जैसे बनने की कोशिश करो। युहिब्बुकुम अल्लाह, अल्लाह ताला इसके बदले तुम हमसे मोहब्बत फरमाएं। तो हम अल्लाह के महबूब बन जाएं किस कदर इज्जत अफजाई की बात है। और इसका तरीका यह है कि हर काम को सुन्नत के मुताबिक करने की आदत डालें। देखें, आप खाना तो खाती ही हैं, लेकिन अगर सुन्नत तरीके पर खाना खाएंगी
खाने की जरूरत भी पूरी हुई और इससे बढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत भी राजी हो गए। लिहाजा दस्तरखान बिछा के खाना, सारे घर वालों का मिल बैठ के खाना, सुन्नत तरीके पे बैठना, कुल बियमीनिक व कुल मिम्मा यलीक, दाहने हाथ से खाना, अपने करीब प्लेट से खाना। इस आजिज की किताब है बा अदब बा नसीब, उस किताब को पढ़ें, बच्चों को भी समझाएं, और खाने पीने उठने बैठने लिबास किरदार हर चीज में उसके मुताबिक अपनी आदत को बनाती जाएं तो खुद ब खुद आप अपने आप को सुन्नत से सजा लेंगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर आपसे मोहब्बत करने लग जाएंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्ब सुन्नती फकद अहब्बनी, जिसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, वमन अहब्बनी कान माया फिल जन्ना, और जिसने मुझसे मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। एक और हदीस मुबारक है, मन तमस्सक बिसुन्नति इंद फसाद उम्मती फलहु अजरु मिअति शहीद, कि जिसने मेरी सुन्नत को थाम लिया ऐसे वक्त में जो फसाद का वक्त हो, जब उम्मत उस सुन्नत को छोड़ चुकी हो, तो उस बंदे को अल्लाह रब्बुल इज्जत 100 शहीदों का सवाब अता फरमाएंगे। नबी इस्लाम ने फरमाया, तरक्तु फीकुम अमरैन, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, लन तदिल्लू इन तमस्सकतुम बिहिमा, तुम हरगिज गुमराह नहीं होगे अगर तुम इन दो चीजों को थामे रखोगे, किताबुल्लाह व सुन्नती, एक अल्लाह की किताब और दूसरा मेरी सुन्नत, तो हम सुन्नत के शैदाई बन जाएं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, इन सुन्नत मिसलु सफीनत नूह अलैहि सलाम, कि सुन्नत की मिसाल नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की मानिंद है, मन रकिबहा नजा, जो उस कश्ती में सवार हो गया वो निजात पा गया, व मन तखल्लफ अनहा गरका, और जो पीछे रह गया वो गरक हो गया। तो ईमान महफूज हो जाता है जब इंसान सुन्नत से अपने आप को सजा लेता है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, असासुल खैर मुताबातु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी कौलिही व फ़िअलिही, काल में और हाल में नबी अलैहिस्सलाम की पैरवी करना ये खैर की बुनियाद है। शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने फतुल कदीर में लिखा है, मन तहावन बिसुन्नते ओकिब बिहिरमानिल फराइज, जो शख्स सुन्नत पर अमल करने में सुस्ती करता है वो फराइज की अदायगी से महरूम हो जाता है। तो जैसे एक हिफाजती आड़ होती है, सुन्नत पर अमल करने से इंसान के फराइज महफूज हो जाते हैं। एक हदीस मुबारक में है, जिस शख्स ने सुन्नत पर अमल किया अल्लाह ताला चार एक तरह से उसका इकराम पर, अल्लाह रब्बुल इज्जत चार तरीके से उसका इकराम फरमाते हैं, या यूं समझ लें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको चार इनाम अता फरमाते हैं। पहला इनाम, नेक लोगों के दिल में उसकी मोहब्बत पैदा कर देते हैं। दूसरा, फासिक फाजिर लोगों के दिलों में अल्लाह उस बंदे की हैबत पैदा कर देते हैं। अब ये कितने बड़े इनाम हैं, हासिदीन मुखालिफीन के दिल में अल्लाह हैबत डाल देते हैं तो वो बंदे को नुकसान नहीं देते, और जो नेक लोग होते हैं सालिहीन उनके दिलों में अल्लाह मोहब्बत डाल देते हैं। तीसरा इनाम, कि सुन्नत पर अमल करने वाले शख्स के रिज्क को अल्लाह वसी फरमा देते हैं, रिस्क में बरकत हो जाती है,
غیر کی محتاجی سے جان چھوٹ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنے غیبی خزانوں سے اس بندے کو رزق مہیا فرماتے ہیں. آج رزق کی خاطر کتنے لوگ پریشان ہیں, تو اس کو حاصل کرنے کا بہترین طریقہ سنت پر عمل کریں, ہم خرما و ہم ثواب, ثواب بھی ملے گا اور دنیا میں اللہ تعالیٰ رزق کی پریشانی کو بھی دور کریں گے. چوتھی چیز فرمائی کہ سنت پر عمل کرنے کا چوتھا انعام یہ کہ اللہ اس بندے کو دین میں پختگی عطا فرما دیتے ہیں, استقامت عطا فرما دیتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم سنت پر عمل کرنے والے بنیں. چنانچہ سنت ہمارے پاس ایک معیار ہے, جس کو پرکھنا ہو اسی معیار پہ پرکھا جائے گا. کون بندہ کتنا نیک ہے, اس کے لیے جو آپ کے پاس پیمانہ ہے وہ یہ کہ دیکھیں اس کی زندگی سنت کے کتنا قریب ہے. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک مرید تھا, 10 سال رہا. 10 سال کے بعد کہنے لگا کہ حضرت اجازت دیں, میں کسی اور بزرگ کے پاس جانا چاہتا ہوں. حضرت نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگا میں تو آپ کے پاس اس لیے آیا تھا کہ کوئی کرامتیں دیکھوں گا, کوئی چیزیں دیکھوں گا, اور میں نے تو 10 سال میں کوئی کرامت ہی نہیں دیکھی. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے اسے پوچھا کہ تم میرے پاس 10 سال رہے ہو, ان 10 سالوں میں تم نے کوئی کام مجھے سنت کے خلاف کرتے دیکھا ہے؟ اس نے کہا نہیں. فرمایا پھر اس سے بڑی کرامت اور کیا ہو سکتی ہے؟ ہمارے بزرگوں کی زندگیاں گزر جاتی تھیں, کوئی کام سنت کے خلاف نہیں ہوا کرتا تھا. چنانچہ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے شیدائی تھے, سنتوں کے محافظ تھے. یہاں تک کہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عمرے کے لیے مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ جا رہے ہیں, ایک جگہ انہوں نے سواری کو روکا, نیچے اترے, قریب ایک درخت کے پاس گئے اور زمین پر اس طرح بیٹھ گئے جیسے انسان قضاء حاجت سے فارغ ہونے کے لیے بیٹھتا ہے, اور تھوڑی دیر بیٹھ کے اٹھے اور پھر واپس آ کر سوار ہوئے اور چل پڑے. لوگوں نے پوچھا اگر آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت نہیں تھی تو آپ بیٹھے کیوں, وقت کیوں ضائع کیا؟ تو ابن عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ ایک مرتبہ میں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کر رہا تھا, میرے محبوب یہاں تشریف لائے تھے, آپ نے سواری کو کھڑا کیا, اترے, قضاء حاجت سے فراغت حاصل کی, دوبارہ سوار ہو کر آگے چلے. جب میں یہاں پہنچیا تو میرے دل نے کہا کہ میں بھی اسی عمل کو کروں جس کو میرے محبوب نے کیا. تو مجھے ضرورت نہیں تھی لیکن میں کچھ دیر بیٹھا اور پھر چل پڑا. میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ادا کی حفاظت کی. ایک صحابی افریقن کنٹریز کے رہنے والے تھے, حبشی تھے, تو ان کے بال گھنگریالے تھے اور چھوٹے تھے, سخت تھے, مانگ نہیں نکلتی تھی. ان کا بڑا جی چاہتا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بالوں میں کنگھی فرماتے ہیں, مانگ نکلتی ہے, میری بھی مانگ نکلے درمیان میں, وہ نکلتی نہیں تھی. ایک دن آگ سینک رہے تھے, پتہ نہیں انہیں کیا جذبہ چڑھا کہ ایک لوہا جس سے کہ وہ آگ کو ٹھیک کر رہے تھے, وہ گرم لوہا انہوں نے اپنے سر کے درمیان میں سیدھا سلائی کی طرح پھیر لیا. جب گرم لوہا سر کو لگا تو بال بھی جلے اور جلد بھی جلی, زخم بن گیا. خیر علاج معالجے سے زخم تو ٹھیک ہو گیا, لیکن چونکہ جلد وہاں جل گئی تھی
तो जख्म के निशान की वजह से सर के दरमियान में एक लाइन नजर आने लगी। लोगों ने पूछा कि क्या किया आपने, कहने लगे कि इसकी तकलीफ तो खत्म हो गई लेकिन अब मेरा सर मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर से मुशाबहत इख्तियार कर गया। सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब फारिस आए तो दस्तरखान पे बैठे खाना खा रहे थे, लुकमा गिरा। तो दस्तरखान का तो मकसद यही होता है कि अगर कोई चीज गिर जाए तो वो खराब नहीं होती। आपने उस लुकमे को उठाया और खा लिया। साथ वाले ने कहा कि जनाब ये फारिस के लोग इस चीज को मायूब समझते हैं, उठा के लुकमा नहीं खाना था। तो सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने हैरान होकर देखा और कहा अअत्रुकु सुन्नत हबीबी लिहा उलाइल हुमका, इन अहमकों और पागलों की वजह से क्या मैं अपने महबूब की सुन्नत को छोड़ सकता हूं। अल्लाह अकबर कबीरा, काश कि ये जज्बा हमारे अंदर भी आ जाए और हम भी यही कहें कि हम अपने प्यारे महबूब की सुन्नत को कभी नहीं छोड़ेंगे। इसलिए कहने वाले ने कहा वही समझा जाएगा शैदाए जमाले मुस्तफा, वही समझा जाएगा शैदाए जमाले मुस्तफा, जिसका हाल हाले मुस्तफा हो काल काले मुस्तफा, जिसका हाल भी नबी अलैहिस्सलाम की तरह और जिसका काल भी महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह, सुन्नत का आशिक वही कहा जाएगा। करीब के जमाने में हमारे अकाबरीन उलमाए देवबंद सुन्नतों के शैदाई, चुनाची हजरत मौलाना कासिम ननौती रहमतुल्लाह अलैह, पता चला कि फरंगी ने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए तो हजरत ननौती रहमतुल्लाह अलैह रोपोश हो गए। लोगों ने देखा कि 3 दिन के बाद फिर मस्जिद में, कहा कि हजरत आपके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके और आप पब्लिक प्लेस पर हैं, ये काफिर आपको पकड़ लेंगे और फिर पता नहीं सूली लटकाएं या क्या करें। तो हजरत ननौती रहमतुल्लाह ने जवाब दिया कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक जिंदगी पर गौर किया, मुझे 3 दिन रात गारे सौर में रौपोशी के मिलते हैं, मैंने उस हदीस पर अमल कर लिया, अब मैं फिर पब्लिक प्लेस में आ गया हूं, अगर वो मुझे गिरफ्तार कर लेंगे तो मैं गिरफ्तार होने के लिए तैयार। हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह एक एक अमल में सुन्नत पर अमल करते थे। एक मरतबा दारुलूम का जलसा था, अजान हो गई तो हजरत का वजू था और जलसा गाह से आपने मस्जिद में पहुंचना था, तो इतना बड़ा मजमा था, लोग सलाम के लिए खड़े थे, रास्ता नहीं मिलता था, हत्ता के सफ में पहुंचने तक तकबीर उला हो चुकी थी। हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने नमाज अदा की और बड़ी हसरत से ठंडा सांस लिया और फरमाने लगे आज 22 साल के बाद मेरी तकबीर उला कजा हो गई। ये सुन्नत के शैदाई लोग थे। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह जब भी कोई नया फल देखते तो छोटे बच्चे को देते, इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत यही है। हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने दारुल देवबंद के दारुल हदीस के सामने जो छोटा सा बागीचा है उसमें कीकर का दरख्त लगाने का हुक्म दिया। कहने वाले ने कहा कि हजरत कीकर के दरख्त में तो कांटे होते हैं, खूबसूरत भी नहीं होता, ये बागीचे में तो नहीं सजेगा। फरमाया सजेगा या नहीं सजेगा ये अलग बात है, मैंने तो इसलिए लगाने का हुक्म दिया
کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت رضوان جس درخت کے نیچے بیٹھ کر لی تھی وہ کیکر کا درخت تھا، میں اس درخت کو دیکھوں گا مجھے محبوب کی بیعت کا وقت یاد آ جائے. ہر چیز میں نسبت. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس باغیچے میں گلاب کے پھول لگوائے. کسی نے پوچھا کہ گلاب کا پھول کیوں، موتیا بھی ہے اور بھی کئی پھول ہیں. تو حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ حدیث پاک سے مجھے پتہ چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر سے جو خوشبو آتی تھی اس خوشبو کے ساتھ گلاب کے پھول کی خوشبو ملتی جلتی ہے، میں نے اسی لیے گلاب کے پھول کو لگانے کے لیے کہا. یہ سنتوں کے شہدائی، یہ اللہ رب العزت کے محبوب بندے. چنانچہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے والد مولانا یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی آدمی سنت کے مطابق پاخانہ کرے تو اس کو خلاف سنت نفلیں پڑھنے سے بھی زیادہ اجر ملے گا. اللہ اکبر کبیرہ. واقعی جو جیولر ہوتا ہے وہی ہیرے اور موتی کی قدر جانتا ہے. یہ لوگ بھی سنت کے قدردان تھے، اس لیے ڈھونڈ ڈھونڈ کر یہ سنتوں کو اپناتے تھے. آپ غور کریں کہ اگر آپ درزی کو اپنا کوئی کپڑا سینے کے لیے دیں تو جب واپس ملتا ہے تو آپ اپنے کپڑے کو دیے ہوئے نمونے کے ساتھ میچ کرتی ہیں، اگر مطابق ہو تو پھر قبول کرتی ہیں، مطابق نہ ہو تو اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہیں. کہتی ہیں کہ آپ نے اس کو سیمپل کے مطابق کیوں نہیں بنایا، اس کا سائز اتنا تھا تم نے اتنا کر دیا، فلاں چیز کا سائز اتنا تھا تم نے کیوں تبدیل کیا. تو جس طرح آپ دیے ہوئے کپڑے کے مطابق اپنا کپڑا پسند کرتی ہیں، اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایک نمونہ بنا کر دنیا میں بھیجا. اب قیامت کے دن جب بندے اللہ کے حضور پیش ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کے صرف ان عملوں کو قبول کرے گا جو نبی علیہ السلام کی سنت کے نمونے کے مطابق ہوں گے، جو اس کے خلاف ہوں گے اللہ رب العزت ان کو ریجیکٹ فرما دیں گے. ہم نے دیکھا کہ بعض لوگ ایک خاص برانڈ کی چیز پسند کرتے ہیں، جوتے ہیں یا کپڑے ہیں یا کوئی چیز ہے، برانڈ کی مہر اگر لگی دیکھ لیں تو مطمئن ہو جاتے ہیں. قیامت کے دن یہی ہوگا، فرشتے کھڑے ہوں گے، بندے کے اعمال کو پیش کیا جائے گا، جس عمل پر سنت کی مہر لگی ہوگی وہ عمل اللہ کے ہاں قبول ہوگا، اور جو سنت کے خلاف ہوگا اس عمل کو ریجیکٹ کر دیا جائے. آپ غور کریں، ماں کو بیٹے سے محبت ہوتی ہے، تو اگر ماں کو کہیں کہ یہ تمہارے بیٹے کی تصویر ہے اس کو آگ میں ڈال دو تو ماں ہرگز تیار نہیں ہوگی، کہے گی میں اپنی بیٹے کی تصویر کو آگ میں کیوں ڈالوں. تو اگر ایک ماں محبت کی وجہ سے بیٹے کی تصویر کو آگ میں ڈالنا پسند نہیں کرتی تو قیامت کے دن اللہ رب العزت اپنے محبوب کے چہرے سے مشابہت رکھنے والے لوگ جو محبوب کی تصویر کی مانند ہوں گے ان کو بھی جہنم میں ڈالنا پسند نہیں فرمائیں گے. کہتے ہیں کہ جب فرعون نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جادوگروں کو میں بلاتا ہوں تمہارے ساتھ مقابلہ ہوگا، آپ نے فرمایا ٹھیک. تو مقابلے کے لیے جادوگر آئے. اس زمانے کا دستور تھا کہ دونوں فریق ایک لباس ایک کاسٹیوم میں آتے تھے. تو جو افسران تھے پہلے تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ جادوگروں والا لباس پہنے،
आपने इनकार किया। उन्होंने सोचा कि अब हल यह है कि जादूगरों को मूसा अलैहिस्सलाम जैसा जुब्बा पहना दें। चुनांचे सारे जादूगर जुब्बा पहनकर आ गए। मुकाबला हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा अलैहिस्सलाम को कामयाबी से नवाजा। इस पर जादूगर ईमान ले आए। फिरौन ने उनको बहुत सख्त सजा दी, मगर ये जादूगर उस इम्तिहान में कामयाब हुए। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ, कोतूर पर हाजिर हुए, कहा कि ऐ परवरदिगार आलम, आपने तो बाई नेम मुझे भेजा था फिरौन की तरफ, इज़हब इला फिरौन इन्नहु तगौ, फिरौन को तो हिदायत मिली नहीं, जादूगरों को हिदायत मिल गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि मेरे प्यारे मूसा अलैहिस्सलाम, जब मैं हिदायत के फैसले करने लगा तो मेरी रहमत ने इस चीज को ज्यादा पसंद किया कि जिनको मेरे नबी अलैहिस्सलाम के साथ ज्यादा मुशाबहत है उनको मैं हिदायत पहले दूं। तो चूंकि जादूगरों का लिबास आपके लिबास की तरह था, मैंने उनको हिदायत की नेमत से नवाज दिया। अगर बनी इसराइल का कोई बंदा एक नबी अलैहिस्सलाम की मुशाबहत करता है मजबूर होकर, अल्लाह को वो भी अच्छी लगती है, तो उम्मत मुहम्मदिया का नौजवान अगर नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर मोहब्बत की वजह से अमल करेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत को वो कितना प्यारा लगेगा। तो इसलिए आप घरों में अपने नौजवान बच्चों को सुन्नत पर अमल की तरगीब दें, अपने खामदों को सुन्नत का शैदाई बनाएं, खुद भी हर काम में सुन्नत पर अमल करें। आपका घर अगर सुन्नतों का गुलशन बन गया तो ये जन्नत का नमूना बन जाएगा, और इसके बदले आप जन्नत में घर की हकदार बन जाएंगी। तो कोशिश करें कि हर काम को सुन्नत के मुताबिक करें, इसको सीखें। हजरत शाह वली अहमद देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हज के लिए हाजिर हुआ, उसके बाद मदीना तैयबा गया, सलाम किए नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में मवाजा शरीफ पर। वो फरमाते हैं कि मैंने देखा कि जो शख्स सुन्नत का मुत्तबे होता है, जब वो सलाम के लिए मवाजा शरीफ पे जाता है तो नबी अलैहिस्सलाम के कल्ब मुबारक से नूर की किरणें होती हैं जो उस बंदे के दिल को मुनव्वर कर देती हैं। आज कैसा वक्त आ गया, हमारे घरों में नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने में कोताही है। कई माएं तो ऐसी हैं कि बेटा अगर अपने चेहरे पे रीश यानी सजाए तो उनको अच्छा नहीं लगता चेहरा, मुखालफत करती हैं कि तुम जल्दी से शेव करवाओ। असल में किसी ने समझाया नहीं ना कि सुन्नत पर अमल करने का क्या अजर है। अगर पता होता तो इसको तो खुशी होती। हमारे एक जामिया में बच्ची पढ़कर फारिग हुई तो इंडस्ट्रियलिस्ट की बेटी थी, रिश्ते आने लग गए। एक जगह बाप ने प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया, घर में बैठे हुए बात हो रही थी तो बाप ने जरा दिल लगी के तौर पे कह दिया कि बेटी, मैंने तुम्हारे लिए ऐसा प्रपोजल चुना है कि जो बहुत माल वाला है और वो सोने से तुम्हें लाद देगा। तो जब बाप ने ऐसी बात कही तो इस बात को सुनकर वो बच्ची नजरें झुकाकर बैठी थी, कहने लगी, अब्बू मुझे सोना नहीं चाहिए, मुझे अपने प्यारे महबूब की सुन्नत चाहिए। जब औरतें दीन का इल्म हासिल करेंगी तो फिर इनको सुन्नत की अहमियत और कदर का पता चलेगा, फिर ये सुन्नत पर जान छिड़कने वाली बन जाएंगी। हमारे अकाबिर सुन्नत के कितने पाबंद थे,
امام ربانی مجدد الثانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہمارے اکابر شرع شریف کے نفیس موتیوں کو بچوں کی مانند وجد و حال کے اخروٹ منقع کے بدلے نہیں دیتے، نفس فس کی طرف مائل نہیں ہوتے، فتوحات مدنیہ سے فتوحات مکیہ کی طرف التفات نہیں کرتے، ان کا کارخانہ بلند ہے۔ چنانچہ ہمارے اکابرین جو سلسلہ کے ہیں وہ اتباع سنت کا بہت اہتمام سناتے ہیں، بہت زیادہ۔ آپ حیران ہوں گی، امام ربانی مجدد الثانی رحمت اللہ علیہ کی اتباع سنت کا یہ حال تھا، ایک ایک عمل سنت کے مطابق تھا۔ ان کے حالات زندگی میں لکھا ہے کہ جب ان کی وفات کا وقت قریب آیا تو ایک بندے کو بلا کر انہوں نے وصیت فرمائی کہ میں اپنی زندگی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک سنت کو اپنا چکا، نبی علیہ السلام کی سنت کو اپنے جسم پہ سجا چکا، لیکن ایک عمل ایسا ہے جو نہیں کر سکا۔ وہ کیا؟ کہ ایک مرتبہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، بچے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں گود میں لیا تو سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نے پیشاب کیا۔ یہ ایک عمل مجھے ایسا نظر آیا کہ اس پر میں عمل اس لیے نہ کر سکا کہ میرا نواسا نہیں، میں نے اپنی بیٹی کی شادی تو کر دی ہے، وصیت کر کے جا رہا ہوں، اگر اللہ میری بیٹی کو بیٹا عطا کرے تو اس بچے کو میری قبر پر لا کر بٹھایا جائے، حتیٰ کہ وہ بچہ میری قبر پر پیشاب کر دے اور مجھے نبی علیہ السلام کے اس عمل کی بھی مشابہت نصیب ہو جائے۔ جو سنتوں کے شہدائی ہوتے ہیں وہ اس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرتے ہیں۔ چنانچہ ایک عالم تھے جو 10 لاکھ مرتبہ درود شریف پڑھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ہدیہ اور تحفہ بھیجا کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ان کو نبی علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی تو انہوں نے خواب میں دیکھا کہ نبی علیہ السلام کے سینے اتھر پر زخم کے نشان ہیں، تو پوچھا اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے سینہ پہ زخم کے نشان کیا، دشمنوں نے لگائے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں، کافر دشمن ہیں، ان کا کیا گلہ، یہ زخموں کے نشان تو وہ ہیں جو میرے ماننے والے، میری امت کے نوجوان سنت کے خلاف کام کرتے ہیں، میرے سینے پہ چوٹ پڑتی ہے، یہ تو اپنے ہیں، تم تو غیروں کی بات کرتے ہو، ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں، تم تو غیروں کی بات کرتے ہو، ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں، لوگ کانٹوں سے بچ نکلتے ہیں، ہم نے پھولوں سے زخم کھائے ہیں۔ میری امت کے نوجوان جب کوئی عمل سنت کے خلاف کرتے ہیں تو میرے سینے پر زخم لگ جاتا ہے۔ آج سوچیں ہم اپنے گھروں میں کتنے کام سنت کے خلاف کرتی ہیں۔ حیرت کی بات ہے، 1 روپے کا بلب اگر ٹوٹ جائے بچے سے، ماں اسے تھپڑ لگا دیتی ہے، وہی بچہ اگر نبی علیہ السلام کی سنت کو توڑتا ہے، ماں کے دل میں احساس نہیں ہوتا، ماں اسے نہیں روکتی ٹوکتی، محسوس ہوتا ہے کہ سنت کی قدر 1 روپے کے برابر بھی نہیں ہے۔ شادی بیاہ کا موقع آتا ہے، عورتیں کہتی ہیں جی سب کو منا لو، خوشی کا موقع ہے، چچا کو منا لیتے ہیں، پھپھو کو منا لیتے ہیں، ہمسائی کو منا لیتی ہیں، حتیٰ کہ گھر کی ماسی اگر ناراض ہوتی ہے، خادمہ، اس کو بھی منا لیتی ہیں، لیکن جب شادی کا وقت آتا ہے تو خلاف سنت طریقے پر شادی کر کے اللہ کے محبوب کے طریقوں کو گھر سے نکال دیتی۔ ہم نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ منایا، کاش ہم اللہ کو منا لیتے اور یہ عمل ان کے حکموں کے مطابق کر لیتے۔ کل قیامت کے دن اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حاضری ہوئی اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا
कि हमारे जिस्म पर सुन्नत सजी हुई नहीं, हमारे अमल सुन्नत के मुताबिक नहीं, तो हम शफात के हकदार कैसे बनेंगे? हम कैसे कह सकेंगे अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शफात फरमाइए, महबूब फरमाएंगे, तुम अपने हाथों से मेरी सुन्नत को तोड़ते थे, तुम्हें एहसास नहीं होता था, तुम गैरों के तरीकों को अपनाते थे, तुम्हारी पसंद फरंगियों की थी, लिबास उन जैसा, खाना उन जैसा, आदात उन जैसी, तुम उम्मती तो मेरी थी लेकिन तुम तरीके तो अंग्रेजों के अपनाती थी, तुमने मेरी सुन्नत पर क्या अमल किया जो आज मैं तुम्हारी शफात कर सकूं? आज वक्त है हम सुन्नत पर अमल कर ले। हर बंदा चाहता है, हमने देखा है बच्चियों को कई काम करना चाहती हैं, सिर्फ इसलिए नहीं करती कि अब्बू का दिल दुखेगा। अगर दुनिया में बायोलॉजिकल फादर का इतना लिहाज कि अब्बू का दिल ना दुखे, एक काम नहीं करती, तो कभी यह भी तो सोचा करें नबी अलैहिस्सलाम भी हमारे लिए रूहानी वालिद की मानिद हैं। हम सुन्नत के खिलाफ करके अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल क्यों दुखाते हैं? हमने नबी अलैहिस्सलाम के आंसुओं की कदर न की। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद में रोते थे उम्मत के लिए। अगर कल क्यामत के दिन पूछ लिया कि तुमने मेरे आंसुओं की कदर न की, मेरी सुन्नत का ख्याल ना किया, हम क्यामत के दिन क्या जवाब देंगे? अगर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो एक वक्त था जब लोग अपनी चीजों का तारुफ करवा रहे थे, उन्होंने अपने सेल फोन को तुम्हारी मस्जिदों तक पहुंचा दिया था, अपने टीवी को तुम्हारे कमरों तक पहुंचा दिया, अपने तरीकों को तुम्हारे घरों में दाखिल कर दिया, उस वक्त तुमने मेरी सुन्नत का तारुफ क्यों ना करवाया? उनके हाथ में तो तांबा था, तुम्हारे हाथ में तो सोना था, तुम मेरी सुन्नत का तारुफ करवाते, दुनिया को बुलाते ताकि दुनिया के लोग सुन्नत पर अमल करने वाले बन जाते। हमारे पास उसका जवाब कोई नहीं होगा। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सुन्नत का शहदाई बनाए, हम अपने जाहिर को सुन्नतों से सजाएं, अपने मन को अल्लाह की मार्फत से सजाएं, और जब क्यामत के दिन अल्लाह के सामने हाजिर हो तो फिर हम ये कह सकें तेरे महबूब की या रब शबाहत लेके आया हूं, तेरे महबूब की या रब शबाहत लेके आया हूं, हकीकत इसको तू कर दे मैं सूरत लेके आया हूं। व आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। थोड़ी देर के लिए मुराकबा कर लीजिए, आंखों को बंद कर लीजिए, सर को झुका लीजिए। किसी आरिफ ने नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में कुछ अशार कहे हैं जिनका मफहूम यह है कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में अल्लाह ने मेरे ऐबों पे पर्दे डाल दिए और ऐबों के बावजूद मुझे इज्जतों से नवाजा, जब क्यामत का दिन हो तो आप अपने शफाअत के दामन में मुझे छुपा लेना, जो इज्जत बनी है उस इज्जत को बनाए रखना। अपने दामन शफात में छुपाए रखना, अपने दामन शफात में छुपाए रखना, मेरे सरकार मेरी बात बनाए रखना, आपकी याद सताती है तो रो लेते हैं, अपनी यादों के हमें रोग लगाए रखना, मैंने माना
गुनाहगार हूँ पर आप कहूँ। मैंने माना कि गुनाहगार हूँ पर आप कहूँ। इस गुनाहगार से सरकार निभाए रखना, इस गुनाहगार से सरकार निभाए रखना। जर्राए खा तुझको खुर्शीद बनाने वाले, जर्राए खाक को खुर्शीद बनाने वाले। खाक हूँ मैं, मुझे कदमों से लगा ए रखना। खाक हूँ मैं, मुझे कदमों से लगाए रखना। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दुआ कर लीजिए। سبحان ربي العلى الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے مالک، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما. رب کریم، ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا شہدائی بنا، ان پر کامل عمل کی توفیق عطا فرما، قیامت کے دن ہمیں سرخرو فرما، سنت کی محبت کی بنا پر نبی علیہ السلام کے قرب میں جنت میں ہمیں اللہ جگہ عطا فرما، ہمارے ان روزوں کو قبول فرما، تراوی کو قبول فرما، اللہ اس رمضان کے مبارک مہینے میں ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، جہنم سے آزاد فرما، جنت عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.